माशाल्लाह खूबसूरत 4 छतरी गुलाब करिए बड़े वीआईपी खूबसूरत। ये देखें माशाल्लाह, ये मालिक जो भाई कितने पैसे मांग रहे छोटू? कितने पैसे मांग रहे चारों के? हाँ हाँ 29 हज़ार मांग रहे हैं इंशाल्लाह। ये जो ना ये चेक करें सारे नुकरे बड़े खूबसूरत और वीआईपी, ये इंशाल्लाह 25 हज़ार में हो जाएंगे। ये देखें माशाल्लाह, जिस भाई ने भी लेने तो आप लोग मेरे साथ रब्ता करके आ सकते हो। जैकबाबाद मंडी है आज जो ना 1 मई 2024। ये देखें माशाल्लाह, ये 2025 पे लगने वाले हैं ये सारे के सारे खूबसूरत। ये देखें माशाल्लाह वीआईपी लाट 4 छतरी खड़ी। ये दूसरे खड़े हैं, ये भी बड़े खूबसूरत देखें माशाल्लाह। ये अभी तैयार कर रहे हैं, मंडी बिल्कुल सस्ती है। ये देखें माशाल्लाह, ये पूरी लाट कितने पैसे मांग रहे हो भाई? 20 मांग रहे हैं। 20 ये देखें 20 हज़ार मांग रहे हैं पूरी लाट का। ये चेक करें माशाल्लाह खूबसूरत, ये भी लाट खूबसूरत है। तो ये भी आप लोग इंशाल्लाह 18 हज़ार में मिल जाएंगे। ये देखें खूबसूरत छतरी। ये देखें ये जैकबाबाद मंडी है, जिस भाई ने भी लेने तो आप लोग मेरे साथ रब्ता करके आ सकते हो। असगर शौकत गोट फार्मिंग जैकबाबाद मंडी। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है 064810 असगर शौकत गोट फार्मिंग। ये देखो माशाल्लाह, आप लोगों से रिक्वेस्ट है जिस भाई ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, घंटी वाले बटन को दबा दें और आल वाले बटन को दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप लोगों को पहुँच सके और ताकि आप लोगों को जैकबाबाद मंडी की अपडेट पहुँचे रहे। ये देखो माशाल्लाह, ये देखिए 2 लाख खड़ी। हाँ भाई कितने पैसे मांग रहे हो इस लाट के? तीनों के कितने पैसे मांगे? तीनों के 30 हाँ 30 हज़ार। ये देखें ये भी माशाल्लाह खूबसूरत छतरे, ये 30 हज़ार मांग रहा है इंशाल्लाह। ये भी 25 हज़ार में हो जाएंगे। ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत। ये पंजाब में भी इस वक्त ये 35 हज़ार के मिलेंगे। ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत। ये देखें माशाल्लाह 5 छतरी लाट खड़ी है। अरे खान कितने पैसे मांग रहे हैं 5 के? कितना? ये 27 हज़ार मांग रहे हैं इंशाल्लाह। ये आप लोगों को ना 22 हज़ार 24 हज़ार तक ये इंशाल्लाह मिल जाएंगे। ये देखें माशाल्लाह सारे के सारे सेहतमंद वीआईपी छतरे। ये चेक करें, ये सारे के सारे ये जैकबाबाद नस्ल वाले ये चेक करें माशाल्लाह खूबसूरत। ये सारे के सारे इंशाल्लाह 2024 की 25 की कुर्बानी पे लगेंगे। ये देखिए सारे के सारे वीआईपी छतरे बनेंगे। जिस भाई ने भी लेने तो मेरे साथ आप लोग रब्ता करके आ सकते हो जैकबाबाद मंडी में। चलो 2 लाख करिए, ये छोटा बच्चा खड़ा। तो कितने पैसे मांग रहे भाई छोटू? ओए खान हाँ कितने? ये 22 हज़ार मांग रहे हैं। ये देखो माशाल्लाह, ये देखो ये जिस भाई ने लेने तो आप लोग मेरे साथ रब्ता करके आ सकते हो। असगर शौकत गोट फार्मिंग जैकबाबाद मंडी। माशाल्लाह 4 भेड़ खड़ी हैं, इनमें एक गबन है और बाकी त्रोड़ हैं। इनका आप लोगों को हवाना भी चेक कराएंगे। जिस भाई ने त्रोड़ भेड़ें लेनी तो वो यानी कि खाली भेड़ें, ना गबन है ना इनके बच्चे हैं, बिल्कुल यानी कि बच्चे नहीं इन्होंने बेच दिए हैं और ये खाली भेड़ खड़ी, इनके हवाने भी चेक कराएंगे। ये भेड़ गबन है, इसका हवाना चेक करा भाई, ये इसका हवाना चेक करे। ये ये 1 किलो दूध देने वाली भेड़ है, ये और डबल बच्चे देगी। और ये त्रोड़ भेड़ करी है। ये देखें माशाल्लाह, ये दूध वाली, जिस भाई ने दूध लेना है तो दूध वाली भेड़ करी है। ये भेड़ चेक करें माशाल्लाह, तो चेक करा थान, इसके थान इस तरह जैसे गाय के थान होते हैं। ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत हाइट वाली भेड़ है। इसके थान चेक करा, ये इस भेड़ के चेक करें, ये इसका भी दूध गाय की तरह है। ये देखें माशाल्लाह, ये देखें माशाल्लाह, ये 4 भेड़ जिस भाई ने। और भाई कितने पैसे मांग रहा है भाई ये चारों के? कितने? हाँ जोड़ा 30 का, वो जोड़ा 45। ये 2 भेड़ें 30 हज़ार की हैं और 2 भेड़ें 45 हज़ार की। जो 45 वाली ये इंशाल्लाह आप लोगों को 36-37 हज़ार मिलेगी। और ये वाली भेड़ें 30 वाली ये इंशाल्लाह 25 हज़ार मिलेंगी। ये बड़ी खूबसूरत भेड़ें ये चक्कर में। ये पट्ठे खड़ी हैं, ये गबर पड़े पट्ठे ये चक्कर माशाल्लाह। वो खाना इनके कितने पैसे मांग रहे हैं पट्ठों के? एक का सारों के कितने? 5 भेड़े हैं, 5 के सारी गबन है। हाँ पूरी लाट हाँ गबन है। कितने पैसे मांग रहा है? 35 हज़ार। ये हो जाएंगी 28 हज़ार में। ये इंशाल्लाह 28 हज़ार में मिल जाएगी। ये देखो माशाल्लाह, ये जैकबाबाद मंडी है, ये कम मई है 2024। ये देखिए माशाल्लाह एक छतरू छोटे छतरू लाल कड़ी है। ये जो 2025 कुर्बानी वाले छतरे हैं माशाल्लाह सेहतमंद वीआईपी छतरे। ये 6 छतरे खड़े हैं और मुनासिब कीमत पर आप लोगों को मिलेंगे। ये मालिक बैठे, मालिक से बात करते हैं। ये कितने पैसे मांग रहे हैं चाचा? कितने पैसे मांग रहे हैं इसके 6 छतरों के? 32 हज़ार। ये इंशाल्लाह आप लोगों को 28 हज़ार में मिल जाएंगे। ये देखो माशाल्लाह खूबसूरत छतरे, ये देखो खूबसूरत छतरे। ये जिस भाई ने भी लेने तो आप लोग मेरे साथ रब्ता करके जैकबाबाद मंडी में। ये देखें, ये अभी ट्रेन भी आ रही है जाफर एक्सप्रेस। ये मंडी का टाइम है और जाफर एक्सप्रेस भी आ रही है पंजाब से। ये देखें माशाल्लाह ट्रेन आ रही है जो पंजाब से। आप लोग ये जाफर एक्सप्रेस आ रही है, ये दिल्ली से चली है, लाहौर, मुल्तान
और पूजे के बाद पहुँच गई है। इसके बाद ये ट्रेन जाएगी। इस भाई में भी आना तो इस ट्रेन जाएँ और इंशाल्लाह ये मंडी के टाइम पर आप लोग पहुँच जाएंगे। ये देखना इंशाल्लाह ये बिल्कुल जैकोबाद हॉस्पिटल के साथ में मिलती है। ये पंजाब से आने वाले भाई इस ट्रेन के हैं इंशाल्लाह आप लोगों को VIP माल लेकर जाएंगे। जैकोबाद में ट्रेन जा रही है। ये बिल्कुल साफ स्टेशन है। ये देखो माशाल्लाह ये मंडी है। ये जैकोबाद मंडी आप चेक कर लेंगे माशाल्लाह। ये ट्रेन जा रही है। ये देखिए माशाल्लाह 9 छतरी गुलाट खड़ी है। बड़ी खूबसूरत गुलाट ये चेक करें। ये मालिक जो ना 40-40 हज़ार मांग रहे हैं। इंशाल्लाह ये जो ना इंशाल्लाह 28-28 हज़ार में सौदा हो जाएगा। 27 हज़ार 28 हज़ार ये जिक्र माशाल्लाह सारे के सारे छतरे। ये देखिए माशाल्लाह बीच में कमज़ोर भी हैं और 2-3 बीच में कमज़ोर खड़े बाकी सारे मोटे हैं। ये चक्कर माशाल्लाह ये देखिए माशाल्लाह 9 छतरी गुलाट खड़ी है। मालिक जो ना ये 45-45 हज़ार मांग रहा है। ये 9 छतरे ये सारे के सारे वजनी छतरे हैं। इनकी पीठ के ऊपर हाथ नहीं पड़ता। ये चक्कर है माशाल्लाह खूबसूरत छतरे। ये 45-45 हज़ार मांग रहे हैं। इंशाल्लाह ये 35-35 हज़ार में बन जाएंगे। ये देखिए ये चक्कर सारे के सारे रोदी वाले छतरे हैं। ये पंजाब में ले जाए इंशाल्लाह ये छतरे अभी भी 50-50 हज़ार में बिकेंगे। ये देखिए माशाल्लाह इनकी पीठ के ऊपर हाथ नहीं पड़ता। ये सारी की पीठ पे हाथ लगा। पीठ पे हाथ लगा दबा पीठ पे हाथ लगा। हाँ ये यहाँ इस दबा सारों को। ये देखें भाई आप दबाओ इनको यार यूँ हाथ लगो इसकी पीठ के ऊपर। ये देखें माशाल्लाह ये देखें पीठ के ऊपर हाथ नहीं पड़ता। ये सारे के सारे वजन छतरे खड़े हैं। जिस भाई ने भी लेने तो आप लोग मेरे साथ कॉन्टैक्ट कर जा सकते हो। असगर चौक गोट सामने जैकोबाद मंडी। ये देखें ये 45-45 हज़ार मांग रहे हैं। इंशाल्लाह ये 35-35 हज़ार में खड़ा हो जाएगा इंशाल्लाह।